हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं एनटीपीसी का रिजल्ट कब आने वाला है, पोस्ट अलॉटमेंट कैसे होगा, कॉमन रोल नंबर को कैसे हटाया जाएगा, रिजल्ट कैसे तैयार होगा और क्या कुछ पोस्ट का कट ऑफ जो है बहुत हाई जाने वाला है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये चारों बातें जो मैंने बताई है वो चारों एक दूसरे से लिंकिंग है। अगर एक बात को आप समझ जाते हो तो सभी बात आपको ईजिली समझ में आ जाएगी। देखिए, मैं दो पक्ष को आपके सामने रखने का प्रयास करूंगा फ्रेंड्स, दोनों पक्षों को आप ध्यान से समझने का प्रयास कीजिएगा। देखिए, 2015 के अंदर क्या हुआ था, पोस्ट अलॉटमेंट कर दिया गया था और पैनल बना करके उन्हें डिवीज़न अलॉट कर दिया गया था। डिवीज़न में जाकर के उन्हें मेडिकल टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना था। अगर ये सेम प्रोसेस इस बार भी रेलवे फॉलो करता है तो इसका परिणाम क्या होगा कि देखिए फ्रेंड्स, एक व्यक्ति का अगर पोस्ट अलॉटमेंट कर दिया जाता है तो डेफिनेटली उनका जो मार्क्स है वो दूसरे लेवल के लिए काउंट नहीं किया जाएगा। जैसे कि लेवल 6 का कोई बंदा है जो कि कमर्शियल अप्रेंटिस को क्वालिफाई कर जाता है, कमर्शियल अप्रेंटिस के कट ऑफ को क्लियर कर जाता है, तो ऑब्वियस सी बात है कि वो उसका जो आईक्यू लेवल है वो बहुत बढ़िया है। लेवल 2, लेवल 3 और लेवल 5 में भी वो कई पोस्ट का कट ऑफ को क्वालिफाई किया होगा। लेकिन यदि उसको कमर्शियल अप्रेंटिस पोस्ट अलॉट कर दिया जाता है शुरू में ही, तो ऐसी स्थिति में उसके मार्क्स को दूसरे पोस्ट के लिए कंसीडर नहीं किया जाएगा और उसका मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। ठीक है, ये पहला पक्ष है। दूसरा बात को समझने का प्रयास कीजिएगा कि यदि पहले मेडिकल हो जाता है और पहले जो है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, उसके बाद आपका पोस्ट अलॉटमेंट किया जाता है, तो इसका परिणाम क्या निकलेगा कि भाई देखिए, मेडिकल पहले हो जाता है तो ऑब्वियस सी बात है कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई चला जाएगा। अब इसका परिणाम क्या होगा कि वो जो बंदा क्वालिफाई किया है लेवल 6 के लिए, उसका मार्क्स को सभी लेवल के लिए कंसीडर किया जाएगा और जब सभी लेवल के लिए कंसीडर किया जाएगा तो उनका सभी लेवल के लिए अलग अलग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। लेवल 2 के लिए अलग होगा क्योंकि उसका क्राइटेरिया अलग है, वो +2 लेवल का है। ऐसा तो नहीं है ना, आप तो समझ ही रहो कि लेवल 6 और लेवल 5 के अंदर ग्रेजुएशन है, तो ग्रेजुएशन वाला का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अलग ही होगा और लेवल 2 वाला का अलग ही होगा क्योंकि उनका ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट होगा, यहाँ +2 का सर्टिफिकेट होगा। अगर ऐसा होता है, पहले मेडिकल टेस्ट हो जाता है और उसके बाद पोस्ट अलॉटमेंट होगा, तो ऑब्वियस सी बात है फ्रेंड्स कि उनके मार्क्स को डिफरेंट लेवल के लिए कंसीडर किया जाएगा। लेवल 6 के लिए भी कंसीडर किया जाएगा, लेवल 5 के लिए भी कंसीडर किया जाएगा, लेवल 3 के लिए भी कंसीडर किया जाएगा, 4 के लिए भी कंसीडर किया जाएगा और 2 के लिए भी कंसीडर किया जाएगा। और जब ऐसी स्थिति में कंसीडर किया जाएगा फ्रेंड्स, तो ऑब्वियस सी बात है लेवल 2 और लेवल 3 वाले मारे जाएंगे। यहाँ पे इनका कट ऑफ जो है वो बहुत ज़्यादा हाई चला जाएगा क्योंकि उनके मार्क्स काफ़ी ज़्यादा हाई फाई रहेंगे और यहाँ पे भी उनके मार्क्स को अगर कंसीडर कर लिया जाता है तो यहाँ का मार्क्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा उफान पे आ जाएगा और कट ऑफ जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाएगा। लेकिन अगर पहले ही आपका पोस्ट अलॉटमेंट कर दिया जाता है, पहले ही आपको जो है वो डिवीज़न भेज दिया जाता है कि जाओ भाई तुमको ये पोस्ट मिल गया है, तो उनके मार्क्स को कंसीडर नहीं किया जाएगा दूसरे लेवल के लिए और फिर नहीं कंसीडर किया जाएगा तो दूसरे पोस्ट का जो कट ऑफ है वो काफ़ी ज़्यादा कम रहेगा। हालांकि यही होने की संभावना बनती है फ्रेंड्स कि पहले लेवल 6 वाला पोस्ट को भरा जाएगा जो कि स्टेशन मास्टर का है, फिर टाइपिंग वाला पोस्ट को भरा जाएगा लेवल 5 के अंदर और फिर जो है वो जितने भी कैंडिडेट बचेंगे उसको फिर लेवल 3 के अंदर, फिर लेवल 2 के अंदर भरा जाएगा स्टेप बाय स्टेप। अगर ऐसा प्रोसेस होता है फ्रेंड्स तो थोड़ा सा कट ऑफ जरूर डिक्रीज होगा बाकी लेवल का, लेकिन अगर पहले मेडिकल हो जाता है तो ऑब्वियस सी बात है पोस्ट अलॉटमेंट अगर बाद में होगा तो थोड़ा सा दिक्कत जरूर होगा और मार्क्स को कंसीडर किए जाने से काफ़ी ज़्यादा हाई कट ऑफ रहने की संभावना बनती है। अब बात करते हैं कि भाई रिजल्ट जो है वो कब आने वाला है। देखिए फ्रेंड्स, रिजल्ट की बात करते हैं तो आपका जो रिजल्ट है वो पॉसिबिलिटी ऐसा बन रहा है कि 15 से 20 जुलाई के आसपास रिजल्ट जो है वो पब्लिश कर दिया जाए क्योंकि लेवल 6 का अगर रिजल्ट आप देखे होंगे आंसर की के आने के बाद जो है वो 20 से 25 दिनों के बाद रिजल्ट यहाँ पे पब्लिश कर दिया गया था। अगर देखिए सेम स्पीड से रेलवे काम भी कर रहा है, आप देख ही पा रहे होंगे रोज़ नया नया कोई ना कोई नोटिफिकेशन आ जाता है, तो ऐसी स्थिति में जो है वो रिजल्ट आपको बहुत ज़्यादा देरी नहीं करने वाला है। 15 से 20 जुलाई के आसपास रिजल्ट आपको पब्लिश कर देगा और वहीं टाइपिंग टेस्ट जो है आपको 1 महीने के आसपास समय मिलेगा। अगस्त के माह के में आपका जो है वो टाइपिंग टेस्ट होना तय है और ऐसी संभावना बनती है कि ग्रुप डी के एग्जाम से पहले भी आपका टाइपिंग टेस्ट ले लिया जाए क्योंकि टाइपिंग बहुत ज़्यादा दिनों का नहीं होता है, 1 दिन के भीतर आपका टाइपिंग टेस्ट जो है वो कंडक्ट करवा लिया जाता है। तो और फ्रेंड्स, किसी प्रकार का एनटीपीसी की रिगार्डिंग कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में पूछे, मैं आपको अवश्य रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।